हे गाइस, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे कफ सिरप के बारे में जो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, चाहे कितनी पुरानी खांसी क्यों ना हो, उसको ये जड़ से खत्म करने का काम करती है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं ट्राइलोटस डी सिरप के बारे में। दोस्तों, इसके अंदर आपको ट्राइप्रोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड देखने को मिल जाता है। गाइस, ये पूरी तरीके से आयुर्वेदिक कफ सिरप होने वाला है। इसे लिफोर्ड हेल्थ केयर लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। प्राइस के बारे में बात करें दोस्तों तो 120 रुपए का देखने को मिल जाता है और ये आपके सूखी खांसी और कफ वाली खांसी दोनों को ठीक करने के लिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव माना जाता है।